तो अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारे पास आया था रेडमी का नोट 10 जिसका कि पूरा डिस्प्ले डैमेज हो चुका था। और कस्टमर की यही डिमांड थी कि मुझे ओरिजिनल केयर डिस्प्ले चाहिए। सबसे पहले मंगवाया हमने इसका ओरिजिनल डिस्प्ले, जो आप खुद भी देख सकते हैं इसकी बॉक्सिंग कितनी अच्छी आ रही है वहाँ से। ये 100% क्लियर ओरिजिनल डिस्प्ले है। सबसे पहले आपको हम डिस्प्ले दिखाते हैं। ये हमने कर दिया इसमें डिस्प्ले फिट। आप हम आपको दिखाते हैं डिस्प्ले प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है, बहुत अच्छी कंडीशन में 100% ओरिजिनल डिस्प्ले है। ये कर दी हमने इसकी फिटिंग। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।